हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं सौम्या कुलकर्णी फ्रॉम चैनल फूड एंड फन। आज मैं आई हूं गरीब प्रोडक्शन पे बनाने के लिए रमज़ान स्पेशल डिशेस। एक होगा सेवैया और एक होगा शाही टुकड़ा। सेवैया मैं बनाऊंगी इस चैनल पे और शाही टुकड़ा मैं बनाऊंगी अपने चैनल पे। और उसका अगर आपको लिंक चेक करना है तो प्लीज़ चेक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो। और मेरे चैनल का नाम है फूड एंड फन, जहाँ पे मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाई है। तो पहले हम बनाते हैं सेवैया रेसिपी। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो पहले हम गैस को ऑन करेंगे और उसमें 1 चम्मच घी डालेंगे। और फिर हम इसमें डालते हैं सेवैया। अभी सेवैया को अच्छे से हम लोग बारीक क्रश कर लेंगे। और अभी इसको रोस्ट कर लेंगे। सो गाइस, इंडिया एक ऐसा कंट्री है जहाँ पे हम सारे फेस्टिवल एक साथ मनाते हैं। तो चाहे रमजान हो या दिवाली, हम फूड में कभी भी रिलीजन नहीं देखते हैं। फूड इज इक्वल फॉर एवरीवन। सो भले ही आप रमजान मना रहे हो या ना मना रहे हो, आपको ये डिशेस जरूर ट्राई करनी चाहिए अपने घर पे। अभी ये अच्छे से रोस्ट हो गया, ये इस तरीके से लाल हो जाएगा। और ये जैसे ही लाल हो जाए, इसे हम एक अलग डिश में साइड में कर देंगे। अब हम बनाएंगे इसके लिए दूध का मिक्सचर। उसके लिए हमें लगेगा दूध, और चीनी। मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स का क्वांटिटी और मेजरमेंट्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो नीचे प्लीज चेक कीजिए क्वांटिटी इस सेवैया रेसिपी की। अब दूध को अच्छे से उबालें। जब तक दूध थोड़ी सी गाढ़ी नहीं हो जाती। अभी दूध को अच्छे से उबाल आ गई है। अभी इसमें हम डालेंगे सेवैया। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और वैसे भी फूड हैज नो रिलीजन, सो आप कोई भी डिश कभी भी बना सकते हो और कभी भी खा सकते हो। अभी ये अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डालते हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स। इसके लिए डालें थोड़ा सा रेजिन्स और थोड़ा सा कटा हुआ आलमंड्स। और इसे मिक्स कीजिए। इसे आपको करीबन 5 से 10 मिनट के लिए अच्छे से उबालना है। और फाइनली स्वाद के लिए इसमें डालिए कार्डेमम के पाउडर, दैट इज इलायची। इलायची के पाउडर से इसमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और अब हम इसे अच्छे से उबलने देंगे। अभी 5 से 7 मिनट हो गया है और इस दूध को अच्छे से उबाल आने लगा है, ये आप देख सकते हैं। और दूध थोड़ी सी गाढ़ी भी हो गई है और इससे बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब हमारी सेवैया की रेसिपी रेडी हो गई है। अब हम इसे गार्निश करते हैं एक बोल में।
चलिए इसका प्लेटिंग करते हैं। इसको गैस से निकाल दीजिए और एक बोल में ट्रांसफर कर दीजिए। और इसे हम गार्निश करेंगे कुछ रेजिन्स के साथ। और थोड़ा सा बादाम। और अब हमारी सेवैया की रेसिपी रेडी है। ऐसे अगर आपको देखना है कि इजी तरीके से कैसे शाही टुकड़ा बनाता है तो चेक कीजिए मेरा चैनल फूड एंड फन, जिसका हम लोगों ने लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। सो गाइस, हैप्पी रमजान टू एवरीवन। बाय।